हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पापा जी टेक्नो में। मैं राहुल दोस्तों आज आपके लिए Oppo Reno 5G फ़ोन में एक बढ़िया टॉपिक वीडियो लेके आए हैं। तो आज के टॉपिक में बात करेंगे दोस्तों हम अपने फ़ोन के लॉकिंग साउंड के बारे में। जैसे कि दोस्तों आप अपने डिवाइस को जैसे ही लॉक करते हैं और आपको एक साउंड प्राप्त होता है, जैसे आप अपने फ़ोन के पावर बटन टैप करेंगे और आपको एक साउंड आता है, तो उस साउंड को आप कैसे बंद करेंगे और उस प्रॉब्लम से आप कैसे छुटकारा पाएंगे। तो सिंपली दोस्तों वीडियो बन दीजिएगा और आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। उम्मीद है आप हमें बिल्कुल सपोर्ट करेंगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर। तो चलते हैं दोस्तों टॉपिक की ओर। तो देन सेटिंग ओपन करेंगे। देन दोस्तों सेटिंग ओपन करने के बाद सिंपली यहाँ हमें साउंड एंड वाइब्रेशन वाला ऑप्शन शो होता है, तो इसे टैप कर देना है। देन टैप करने के बाद दोस्तों थोड़ा स्क्रॉल करते चलेंगे। स्क्रॉल करने के बाद आपको मोर साउंड वाला ऑप्शन शो होगा, देख पा रहे हैं मोर साउंड, तो इसको टैप कर देना है। देन टैप करने के बाद आपको यहाँ कुछ ऑप्शन शो हो जाते हैं, तो आप देख पा रहे हैं यहाँ आपको सेकंड ऑप्शन शो होता होगा लॉक स्क्रीन साउंड। तो इसे आपको इस बटन को जो ऑन शो हो रहा है हमें इसे ऑफ कर देना है। देन ऑफ करने के बाद आपको बैक हो जाना है और बैक होने के बाद आप फोन को जब भी आप लॉक करेंगे तो आपका जो लॉकिंग साउंड आ रहा था वह 100% उम्मीद है कि यह लॉकिंग साउंड बंद हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।